विपक्षी गठबंधन इंडिया के अस्तित्व को लेकर पहले से सवाल उठ रहे थे। अब इसका बिखराव भी दिखने लगा। आम आदमी पार्टी ने गठबंधन से अलग होने का ऐलान कर दिया और उसके बाद कांग्रेस पार्टी ने लेफ्ट को लेकर अपना विरोधाभास जाहिर कर दिया। खुद राहुल गांधी ने सबसे बड़ी कम्युनिस्ट पार्टी सीपीएम से वैचारिक और राजनीतिक लड़ाई की बात कही है। इतना ही नहीं, उन्होंने सीपीएम की तुलना आरएसएस से कर दी। राहुल गांधी ने कहा है कि वे आरएसएस और सीपीएम से वैचारिक रूप से लड़ रहे हैं। इसके बाद से ही दोनों पार्टियों के बीच जुबानी जंग छिड़ी हुई। दोनों पार्टियों के बीच यह विवाद इसलिए छिड़ा क्योंकि केरल में अगले साल विधानसभा चुनाव होने वाले। इसी तरह पश्चिम बंगाल में भी अगले साल विधानसभा चुनाव है, तो तृणमूल कांग्रेस को भी कांग्रेस से दूरी बनाकर ही चलना है। हालांकि दोनों पार्टियों में कैसा संबंध रहेगा, इसका पता संसद के मॉनसून सत्र में चलेगा।